हेलो गाइस, मैं हूं समीर और आप देख रहे हैं HVAC एंड इलेक्ट्रिकल चैनल। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक सीलिंग सस्पेंडेड यूनिट के बारे में। सीलिंग माउंटेड एसी आज हम चेक करेंगे कि एक सीलिंग माउंटेड एसी जिसमें जो कि रन नहीं हो रहा है तो उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आज हम उसे फाइंड आउट करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको वीडियो को समझने में आसानी हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, आपके सामने जो ये एसी है ये एक सीलिंग माउंटेड एसी है। ये इसका आउटडोर है। तो अभी जो ये एसी में जो प्रॉब्लम है वो एसी रन नहीं हो रहा है। तो हम इसमें पहले आउटडोर में पावर चेक करेंगे। तो इस जगह में जो दो पावर है इसमें पावर नहीं है। ये 3 फेज़ एसी है। इस दो में आप देख सकते हैं कि इस दो में पावर आ रहा है, पर सेकंड फेज़ पे पावर नहीं है। तो ये प्रॉब्लम है कि सेकंड फेज़ में पावर नहीं है, जिस वजह से ये एसी रन नहीं हो पा रहा है। तो जैसे कि मैंने इससे पहले भी एक आउटडोर का वीडियो बनाया था जो कि सिंगल फेज़ एसी था। ये 3 फेज़ एसी है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इस ट्रांसफार्मर से वायर जल गया है, जिस वजह से पावर 3 फेज़ इसे नहीं मिल रहा है। मैं आपको इसका पूरा कनेक्शन बताता हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको वीडियो की पूरी इस एसी की कनेक्शन को समझने में आसानी हो। जैसे कि मैंने एक और वीडियो में बताया था कि जो मेन पावर आउटडोर में आता है उसका मेन पावर आउटडोर में आएगा, फिर एक न्यूट्रल और एक फेस दो इंडोर में जाएगा इंडोर को रन करने के लिए, और कुछ सेकंड बाद या मिनट के बाद वहाँ से एक कंट्रोल वायर आएगा जो स्टार्ट करेगा आउटडोर को। तो इसमें जो डिफरेंस है वो ये है कि इस एसी में, जैसे कि आपने वीडियो में पहले देखा कि इसमें 3 फेस इन हो रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ कि किस जगह पे वो 3 फेस इन हो रहा है। इस जगह से इस जगह में जो 3 वायर है, ब्लैक, येलो और ब्लू, वो इन हो रहा है, और ये येलो और ब्लू वायर से इंडोर में पावर रिटर्न जा रहा है एक न्यूट्रल और एक फेस इंडोर को स्टार्ट करने के लिए। यहाँ पे मेन पावर है ब्लैक, येलो, ब्लू, जो कि 3 फेस है। ये जा रहा है कॉन्टैक्टर में। 3 फेस एसी में जो कंप्रेसर लगा होता है उसे कैपेसिटर की ज़रूरत नहीं होती है। इस जगह में ये तीनों लाइन गया हुआ है, और सेम जगह से 2 वायर आपको दिख रहा होगा, येलो और ब्लू उस साइड पे, वो लूप होकर डायरेक्ट 220 पावर सप्लाई हो रहा है इंडोर को। इंडोर में सप्लाई होने के बाद उस जगह से पावर 2 मिनट या 3 मिनट के बाद एक यहाँ जो कॉर्नर में जो वायर है ब्लू और ब्लैक, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ कौन सा वायर, इस जगह से 24 वोल्ट रिटर्न आएगा। मैं जूम करता हूँ उस वायर को। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 4 वायर है, ब्राउन, ब्लू, फिर ब्लू और येलो और ग्रीन। तो येलो और ग्रीन और जो ब्लू वायर है ये इंडोर में जाता है 220 पावर, और रिटर्न आता है इस दो वायर में 24 वोल्ट। ये जो ब्लू और येलो ग्रीन वायर है ये आउटगोइंग पावर जा रहा है इंडोर में, और ये जो 24 वोल्ट वायर है ये ब्राउन और ब्लू वायर में 24 वोल्ट रिटर्न इंडोर से होकर आउटडोर पे आएगा, जो कि आउटडोर को स्टार्ट करेगा। ये जो 24 वोल्ट पावर आएगा ये कॉन्टैक्टर के कोयल वोल्टेज पे आएगा, जो कि कॉन्टैक्टर को स्टार्ट करेगा, तब इसका कंप्रेसर स्टार्ट होगा। तो अभी जो प्रॉब्लम यहाँ पे है वो ये है कि इस ट्रांसफार्मर में जो एक फेस है वो जल गया था, बर्न हो गया है, जिस वजह से आउटडोर स्टार्ट नहीं हो रहा है। आपको स्प्लिट एसी की आउटडोर की वायरिंग भी जाननी है तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। आप चाहे तो उसे डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। ये एक कैरियर का सीलिंग सस्पेंडेड यूनिट है, सीलिंग माउंटेड एसी है। सो गाइस, ये था प्रॉब्लम एक सीलिंग माउंटेड एसी का, जिसमें कि आपने देखा कि जो 3 फेस वायर है उसमें से एक वायर बर्न हो गया था ट्रांसफार्मर से, जिस वजह से उसे 3 फेस पावर सप्लाई नहीं मिलने की वजह से कॉन्टैक्टर स्टार्ट नहीं हो रहा था, जिस वजह से एसी रन नहीं हो रहा था। सो गाइस, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है सिंगल फेस एसी पे आउटडोर का फुल वायरिंग,
जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन से जाकर उस वीडियो को भी चेक कर सकते हैं। सो गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक ज़रूर पहुँचे। थैंक यू।